फैमिली है, बच्चे ते औरतां वो लैके फौरी निकल जाओ। साडे कोल बहुत थोड़ा टाइम बाकी है। पानी का रेला, पानी की स्पीड लेता पियो, बहुत ज्यादा स्पीड है और बड़ी तेजी नाल पानी चलता है। अपनी जाना बचाओ। चलो शाबाश, सिर्फ गल्लां सुननियां नहीं, अमल करना है। मैं तुहानू सारियां ने तोड़ कढ के निकलना है। बिल्कुल दरिया के उत्ते बैठे हो और तुहाडी जाना सख्त खतरे च ने। अपने बच्चे लैके, कीमती समान लैके पिंड छोड़ दिओ और इस गल नू मजाक ना लो। पट्ठे वत वडी वैसन, डंगर तो शिफ्ट कर लै।